सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, आज हम आपको दिखाने वाले हैं डलकेट का स्टीरियो जो कि मैंने अमेज़ोन से बाय करा था। सो गाइस, अपन इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग फटाफट से। क्या अनबॉक्सिंग तो हमने कर रखी है और इसे लगा भी रखा है। तो गाइस, अपन इसका साउंड टेस्टिंग करते हैं डायरेक्ट ही और बताते हैं कि कैसा एक्सपीरियंस रहता है इसका। और गाइस, हमने JBL के स्पीकर भी इंस्टॉल करे थे। सीरीज़ थी उसकी शायद A302 सीरीज़ की। तो गाइस, टेस्ट करते हैं अपन JBL के स्पीकर को डलकेट के स्टीरियो के साथ। तो गाइस, चलते हैं फटाफट से। गाइस, अपना ये स्टीरियो है डलकेट का। ये देखिए, इसका मॉडल नंबर है DC-D9000X। तो गाइस, ये इसके फीचर्स है सारे। ये है अपना डलकेट का स्टीरियो। गाइस, के अंदर फंक्शंस बहुत है। ये अपना BT पे है और गाइस, ये बेस अपन अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, ट्रिबल अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, बैलेंस कर सकते हैं, दोनों ऑडियो को फेड कर सकते हैं। LD ऑफ है, EQ है, इसके अंदर बहुत सारे ऑप्शंस। और गाइस, अपन को अगर इसके ऑप्शंस एडजस्ट करना है तो गाइस, ये अपन को ये रेडार घुमाना पड़ता है। ये देखिए गाइस, इसके अंदर बहुत सारे मल्टी कलर्स है। और गाइस, ये वॉल्यूम 63 तक ही आती है गाइस की वॉल्यूम। और बाकी गाइस, इसके अंदर ये सारे फंक्शंस हैं। और एक अपन को फास्ट चार्जिंग मिल जाता है। ये वाला अपना फास्ट चार्जिंग है। वैसे तो गाइस, दोनों ही फास्ट चार्जिंग है। और अपन पेन ड्राइव भी लगा सकते हैं इसके अंदर। और गाइस, इसके पीछे की तरफ अपन कार्ड भी लगा सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ जिस तरीके से। अगर अपन ये बटन दबाएंगे तो ये पूरा ऊपर का जो हिस्सा है वो बाहर आ जाता है निकल के, कुछ इस प्रकार से। और अगर अपन नहीं तो ये लग गया। तो गाइस, और देखिए गाइस, ये मैंने JBL के स्पीकर्स लगवाए हैं इसके अंदर, अगर आपको दिख पा रहे हो तो। ये देखिए गाइस, ये दोनों। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Finding life alone. सो गाइस, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और आपको इस वीडियो से कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और गाइस, अगर आपको JBL की स्पीकर्स की कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए और डलकेट के स्टूडियो की कोई भी इन्फॉर्मेशन वीडियो चाहिए तो आपको मैं बना दूंगा आपके लिए। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए इनके बारे में तो। Thank you guys for watching my video. Bye guys. Wait for my next video. Till then, bye.